तो फ्रेंड गाड़ी है मारुति की वैगनार 2015 मॉडल, और इस गाड़ी का अभी 1 महीना पहले पूरा इंजन हुआ था 1 नंबर के अंदर। और गाड़ी में जो प्रॉब्लम है वो मिसिंग की प्रॉब्लम है, और गाड़ी पिकअप भी अच्छा नहीं लेती है, और एसी पे बार बार बंद होती थी ये गाड़ी। तो ये देख सकते हो इसके एयर वाले वाल सारे लीकेज हैं, एयर मैनिफोल्ड के वाल सारे लीक हैं। तो इसका हेड 1 नंबर में कराएंगे, और टेपिट भी टाइट थे इस गाड़ी के। तो हेड हमारा हो चुका है फ्रेंड, ओके की रिपोर्ट। और न्यू MGP की हेड गैस्केट लगा रहे हैं हम इसके अंदर। और हेड में हमने इसके न्यू वाल सील, न्यू गाइड और छूता हुआ फेस करवाया है। तो गाड़ी में आ जाएगा मज़ा। तो मैं इसकी फ़िटिंग करता हूँ और गाड़ी को आपको दिखाऊंगा स्टार्ट करके। तो जो प्रॉब्लम थी वो प्रॉब्लम हमारी ख़त्म हो जाएगी। 30 से 35 हज़ार रुपये कस्टमर ने गाड़ी में लगाए थे, और हमने इसमें 7,500-8 हज़ार रुपये गाड़ी में लगाए हैं। सारा ही 1 नंबर में काम कराया है, 0-0। तो टाइमिंग हमारा बन चुका है, 20 से 25 मिनट बाद गाड़ी हमारी स्टार्ट हो जाएगी। तो टाइमिंग कोई ज़्यादा वो नहीं है, इजीली टाइमिंग है इसका, सभी भाइयों को पता होता है। छोटी गाड़ी है, वैगनार का टाइमिंग इतना वो नहीं है। तो फ्रेंड गाड़ी हमारी स्टार्ट है, देख सकते हो बिल्कुल भी